में बैठ के जर्नल पढ़ते हैं भाई हम लोग एकदम नूब, अपने को नहीं पता कौन से बुक से काला पड़ा है। अपने को इतना पता कि वो ठंड है अंदर, ठीक है, बाकी अंदर दूसरे टूल्स लेके जाते हैं। ठंड है अंदर, अब क्या करूं बैंडी? तू कुछ नहीं कर सकता, भूत मार। अरे मेरे इधर फटी है, भूत मार के भी इधर चला जाएगा। मेरे को भूत देखना है अभी, रुक जा अभी तो। तू पास है ना, तू दूर मत भाग, मेरी इधर फटी है तो हेल्प तो कर। मेरा लाइट बंद हो जाता है बे उसके सामने। तू इधर मैं देखो तू पास है ना? तू कितना पास हो सर? एक ठंड लग रही है बेटी, ऐसा कर दिया। चल चल पासा तू मेरे को ऐसा बाबा तू खेलता। मैं नहीं खेलने वाला साले, मेरे को बहुत डर लग रहा है इन चीजों में। कोई तो आया, कोई